आज मैं काम करने वाला हूँ ये रॉयल एनफील्ड हंटर 350 का। जैसे ही चाबी ऑन करके सेल मारता हूँ तो कुछ ऐसी साउंड आती है और स्पार्क प्लग कैप के पास से करंट मिसफायरिंग होता है। तो चलिए इसे ठीक करते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू गाइस, मैं नाम है शाहरुख और मैं हूँ कोलकाता है। स्वागत आप सभी को मेरा डेली ब्लॉग्स में। आज हमारा 90 डेज बाइक रिपेयरिंग चैलेंज का डे 28। तो बालीगंज ब्रिज धर के निकल जाता हूँ रूबी के लिए। कस्टमर के लोकेशन में आ गया हूँ। ये रॉयल एनफील्ड हंटर 350 जैसे ही चाबी ऑन करके सेल्फ मारता हूँ तो कुछ ऐसी साउंड करती है और स्पार्क प्लग कैप के पास से करंट मिसफायरिंग होता है। ये मिसफायरिंग क्यों हो रहा है? क्योंकि स्पार्क प्लग कैप में पानी चला गया। तो चलिए इसे बिना टाइम लॉस किए हुए ठीक करते हैं। सबसे पहले इसको ड्राइवर से चार्जर की प्लग कैप खोलता हूँ। उसके बाद में प्लग कैप ठोक करके उसका पानी निकालता हूँ। फिर प्लग कैप लगा देता हूँ। आप लोग देख सकते हैं कि बाइक स्टार्ट हो चुकी है। आप लोग खुद सुन लो कस्टमर भाई क्या कह रहे हैं। স্যার আমি আপনার কাছে টাইমে এসে গেছিলাম না? হ্যাঁ, একদম টাইমে ছিল। তো খুব ভালো কাজটা হয়েছে আমার এখানে, যে আমার বাইকের মধ্যে চালাতে গিয়ে একটা কারেন্ট মারলো, তো ওটা পুরোপুরি ভালো করে কাজটা হয়ে গেছে, কাজটা ভালো করেছে। अल्हम्दुलिल्लाह डे 28 का भी चैलेंज मिनटों पे सबर रहा। कल मिलते हैं डे 29 में एक नई बाइक और नए चैलेंज के साथ। सपोर्ट करने के लिए फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें। अल्लाह हाफिज।